बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू लर्निंग क्रू चैनल। गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है बेसिकली उसमें हमने हार्ट की एनाटॉमी को देखना है। और हमारे पास दो सर्कुलेशन होती हैं, पल्मोनरी एंड सिस्टेमिक सर्कुलेशन, जो कि एक नॉर्मल फंक्शन है हार्ट का, ये सबको पता होनी चाहिए। आफ्टर दैट हमने अस्कल्टेशन साइट्स देखनी है कि किन जगहों पे अस्कल्टेट करें तो हमें कौन सी साउंड सुनाई देगी, यानी कि कौन से वाल की साउंड सुनाई देगी, जिसकी वजह से हम कोई भी डिफेक्ट लाइक वी हैव अ कंजेनिटल डिफेक्ट वो डायग्नोज कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। हार्ट हमारे पास बेसिकली मोस्ट इम्पोर्टेंट आर्गन ऑफ द बॉडी होता है, ठीक है। तो इसको हम हालो मस्कुलर पंपिंग आर्गन कहते हैं। वी कैन राइट दैट हालो मस्कुलर पंपिंग ऑर्गन ऑफ बॉडी। अगर हम बात करें तो ये हमारे पास मीडियास्टिनम में लोकेटेड होता है। लोकेशन की बात करें, हमारे पास फॉर एग्जांपल ये दो लंग्स होते हैं, इनके दरमियान में ये जो स्पेस होती है इसको मीडियास्टिनम कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास बेसिकली हार्ट इज़ लोकेटेड इन मिडल मीडियास्टिनम, ये आपको पता होना चाहिए। लोकेटेड इन मिडल मीडियास्टिनम, मिडल मीडियास्टिनम, ठीक है। क्योंकि हमारे पास जो मीडियास्टिनम है वो सुपीरियर और इन्फीरियर पोर्शन में डिवाइड होती है, और सुपीरियर और इन्फीरियर पोर्शन ये इन्फीरियर पोर्शन का पार्ट होती है, मिडल मीडियास्टिनम, ये आपको पता होना चाहिए। आफ्टर दैट हम जो है ना नॉर्मली एक हार्ट का स्ट्रक्चर ड्रा करते हैं और जो है ना उसमें सर्कुलेशन देखते हैं पल्मोनरी। ये हमारे पास बेसिकली एक हार्ट का स्ट्रक्चर होता है। हमारे पास इसमें 4 चैम्बर्स होते हैं, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। सो 4 चैम्बर्स होते हैं, 4 चैम्बर्स होते हैं। उसके बाद हमारे पास इसमें 4 ही वॉल्व होते हैं। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के दरमियान जो वॉल्व होता है उसे हम ट्राइकस्पिड वॉल्व कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्राइकस्पिड वॉल्व। ट्राइकस्पिड क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी 3 कस्पिड होती हैं। आफ्टर दैट लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान जो वॉल होता है उसे हम बाइकस्पिड वॉल कहते हैं। बाइकस्पिड वॉल का सेकंड नेम जो हमारे पास आएगा वो मिट्रल वॉल्व है, मिट्रल वॉल्व है, ठीक है। ये फॉर एग्जांपल हमारे लंग है। पल्मोनरी और सिस्टेमिक सर्कुलेशन के लिए हमें जो है ना नॉर्मल फिजियोलॉजी, नॉर्मल एनाटॉमी का ज़रूर पता होना चाहिए। राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी निकलती है और लंग्स को ब्लड देती है, ठीक है। तो राइट साइड पे बेसिकली हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पड़ा होता है, लेफ्ट साइड पे हमारा जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। अब पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स को देती है, लंग्स से ब्लड ऑक्सीजनेटेड होके लेफ़्ट वेंट्रिकल में पल्मोनरी वेंस के ज़रिए आता है। ये क्या कहलाती हैं? पल्मोनरी वेंस। ये पल्मोनरी आर्टरी होती है, या पल्मोनरी ट्रंक भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये जो हमारे पास बेसिकली सर्कुलेशन है ये पल्मोनरी सर्कुलेशन है। और यहाँ पे जो वाल्व होता है इसे हम पल्मोनरी वाल्व कहते हैं, पल्मोनरी वाल्व। ताकि इट्स प्रिवेंट, वॉल का मतलब क्या होता है कि आपके ब्लड फ्लो को वन साइड पे मूव करवाए, और देन क्लोज हो जाता है क्योंकि बैकवर्ड फ्लो ब्लड ना आए, ठीक है। आफ्टर दैट अगर हम बात करें तो हमारे पास सेकंड सर्कुलेशन होती है सिस्टेमिक सर्कुलेशन। और सिस्टेमिक सर्कुलेशन में जो हमारे पास होती है वो लेफ़्ट वेंट्रिकल से ओरिजिनेट होती है। लेफ़्ट वेंट्रिकल से ओरिजिनेट होकर ये हमारी बॉडी को ब्लड सप्लाई करती है एओर्टा। एओर्टा ओरिजिनेट होती है, ये लार्जेस्ट आर्टरी होती है बॉडी की। यहाँ पे जो वाल होता है उसे एओर्टिक वॉल कहते हैं, वॉल्व कहते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को बेसिक 2 सर्कुलेशन का पता होना चाहिए। राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड लंग्स में लेके जाएगी, देन लंग्स से पल्मोनरी वेंस के ज़रिए लेफ़्ट एट्रियम में जो ब्लड आएगा वो ऑक्सीजनेटेड आएगा। यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ़्ट वेंट्रिकल से जाएगा बॉडी में, बॉडी से सुपीरियर वेना केवा और इन्फीरियर वेना केवा जो है हमारी बॉडी से ब्लड कलेक्ट करके राइट एट्रियम में लाती हैं, सुपीरियर वेना केवा और इन्फीरियर वेना केवा। ये आप लोगों को नॉर्मल स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल हम वॉल्स की पैथोलॉजी की मैं एक केस यहाँ पे एक डिस्कस करता हूँ आप लोगों से।
हमारे पास एक 28 ईयर ओल्ड फीमेल आती है, उसको साइन होते हैं, डिस्पीनिया होता है, टैकीपीनिया होता है, रेस्पिरेटरी रेट इंक्रीज़ होता है, वीकनेस होती है पेशेंट को, उसके बाद डिस्फेजिया होता है, और व्हेन अस्कल्टेट करते हैं हम उसको तो उसका मिड डायसिस्टोलिक मरमर हमें सुनाई देता है। अब मिड डायसिस्टोलिक मरमर, पहले हम केस को लिख लेते हैं, ठीक है। 28 ईयर मेल आया, ठीक है, उसको क्या है हमारे पास, डिस्पीनिया है, टेकीपीनिया है, इंक्रीज़ है रेस्पिरेटरी रेट, वीकनेस है, उसके बाद डिस्फेजिया है, ठीक है ये, और ऑन अस्कल्टेशन उसे क्या क्या सुनाई दिया है हमें, मिड डायास्टोलिक मरमर, ठीक है। मरमर एक ऐसी साउंड है, ये बहुत डिफ़िकल्ट पिक होती है, एक डॉक्टर को इसको पिक करने के लिए 10 to 15 ईयर एक्सपीरियंस चाहिए होता है कार्डियोलॉजी वार्ड का, दैन वो इसको पिक कर पाता है। उसने हमें जी ऑप्शन दे दिए जी, इसको मिट्रल स्टीनोसिस है, या इसको मिट्रल रिगर्जिटेशन है, या नंबर 3 पे इसको एओर्टिक स्टीनोसिस है, या नंबर 4 पे एओर्टिक रिगर्जिटेशन है, ठीक है। अब जी हमारे पास बेसिकली क्या होता है कि हमें सिम्टम्स से कोरिलेट करके पेशेंट का पता होना चाहिए कि कौन सी डिज़ीज़ की तरफ जा रहा है, और हमारे पास जो मोस्टली वाल्व अफेक्टेड होते हैं, हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए। हमारे पास सबसे कॉमन कंजेनिटल डिफेक्ट जो होता है ना, वो VSD होता है, ये लिख लें आप लोग, ये MCQ आता है, मोस्ट कॉमन कंजेनिटल डिफेक्ट जो है वो VSD होता है, वेंट्रिकल सेप्टल डिफेक्ट। ये वेंट्रिकल्स हैं, इनके दरमियान ये सेप्टा है, तो सेप्टम में डिफेक्ट होगा, ठीक है। तो मैं एक सिनेरियो आपको डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो मोस्ट कॉमन अफेक्टेड वाल्व होंगे हमारे पास मिट्रल और अयोर्टिक वाल्व। तो आपसे कोई भी पूछे कि मोस्ट कॉमन जो वाल्व अफेक्टेड हो सकते हैं हमारे पास, वो कौन से दो हैं, मिट्रल हो सकता है या एओर्टिक हो सकता है। अब जी एओर्टिक पल्मोनरी साइड पे कर दें, मिट्रल और बाइकस्पिड जो है ट्राइकस्पिड वो साइड पे कर दें मोस्टली। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। क्वेश्चन बेसिकली इन दोनों वाल्स के रिलेटेड है, क्योंकि ये मोस्ट कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये नॉर्मल सर्कुलेशन पढ़ा रहा था, तो इस वजह से आपको साथ ईजीली ये समझ आ सकता है, ठीक है। तो हमें दो बातें ज़हन में रखनी है, जो हमारे पास अडल्ट होंगे ना, उनमें जो इफ़ेक्ट आएगा वो मिट्रल वाल्व का आएगा, ठीक है। ये बात एक बहुत मेन पॉइंट है, एज वेरी करती है, ठीक है। और जो हमारे पास ओल्डर पीपल होंगे ना, उनमें जो डिफेक्ट आएगा वो एओर्टिक वाल्व का आएगा, ठीक है। तो जो मैंने सिनेरियो आप लोगों को बताया, 28 ईयर ओल्ड मेल आया है, ठीक है, तो उसको ये साइंस है। अगर उसमें वाल का मसला बनेगा, ये एओर्टिक का तो नहीं बन सकता, क्योंकि एओर्टी होता है, एओर्टिक वाल का मसला कहाँ आता है, ओल्डर में आता है। तो ये दो वाल आप निकाल देंगे, ठीक है, ये दो ऑप्शन निकाल देंगे। गाइस बात को अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। तो मतलब ये दोनों निकल गए। आप मिट्रल स्टीनोसिस और मिट्रल रिगर्जिटेशन में आप कैसे MCQs फाइंड करेंगे, मैं MCQs हल करने का आप लोगों को एक तरीका भी समझ लें, ये बता रहा हूँ, ठीक है। इन दोनों में कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे कि हमारे पास ये कौन सा मसला है, ठीक है। मिट्रल वाल्व यहाँ पे होता है, इसका मसला आ गया जी, इसमें मसला आ गया, इसकी रिगर्जिटेशन है या स्टीनोसिस है। अब रिगर्जिटेशन हो तो ब्लड लीक करता है, स्टीनोसिस हो तो वाल नैरो हो जाता है, तो ब्लड एट्रियम में इकट्ठा होता रहेगा, ठीक है। तो हमारे पास मोस्ट पोस्टीरियर जो चैम्बर होती है वो लेफ़्ट एट्रियम होती है। तो लेफ़्ट एट्रियम में जब ब्लड इकट्ठा रहेगा, मैं आपको ना इसका आंसर बताता हूँ, इसका स्टीनोसिस आंसर। अब इसका सिम्टम्स क्या, डिस्फेजिया, डिस्फेजिया मीन डिफ़िकल्टी टू स्वेलविंग, इट्स मीन एसोफेगस नैरो होगी, एसोफेगस पे कोई कंप्रेशन आ गया, ठीक है। तो ये पोस्टीरियर चैम्बर होता है लेफ़्ट एट्रियम। इसमें क्या होता है बेसिकली, जब यहाँ पे ब्लड इकट्ठा होता रहेगा तो ये बैकवर्ड दबाव डालेगा इसोफेगस पे, और जिसकी वजह से हमें सिम्टम्स आएगा डिस्फेजिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है ना डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं रिगर्जिटेशन और एओर्टिक स्टीनोसिस को। तो इसमें एओर्टिक स्टीनोसिस इसका आंसर बनेगा, ठीक है। उसके बाद मैंने आप लोगों को बताना था कि अस्कल्टेशन साइट्स कौन सी होती हैं।
हमने ये सर्कुलेशंस देखी, एक सिनेरियो देखा, उसके बाद मोस्ट कॉमन वाल्व अफेक्टेड देखे। जो चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं वही पढ़ाऊँगा, ठीक है। अस्कल्टेशन साइट्स का हमें पता होना चाहिए। अस्कल्टेशन साइट्स कौन सी होती हैं कि हम कहाँ पे स्टेथोस्कोप रखें तो हम कौन से वाल को कहाँ पे अस्कल्टेट कर सकते हैं। हमें बॉडी की पोजीशन का पता होना चाहिए ना, वी आर डॉक्टर, ठीक है। मैं आपको सेम एज इट चेस्ट का स्ट्रक्चर बनाता हूँ। ये हमारे पास मेन्यूबेरियम है, उसके बाद ये हमारे पास स्टर्नम आ गई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास रिब्स होती हैं, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे जो हमें साउंड सुनाई देगी, किस वाल की सुनाई देगी, ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे क्वेश्चन है। फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे जो हमें साउंड सुनाई देगी वो किस वाल की सुनाई देगी, वाल की सुनाई देगी। इंटरकोस्टल स्पेस है ये फिफ्थ। फिफ्थ पे हमें जो साउंड सुनाई देगी वो सुनाई देगी भाई मिट्रल वाल की। मिट्रल वाल मीन बाइकस्पिड वाल, बाइकस्पिड वाल इट्स मीन ये हमें साउंड फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे सुनाई देगी, ठीक है। तो ये सबको पता होना चाहिए, ठीक है। कोई भी आपसे पूछ सकता है कि यार मिट्रल वाल की हमने साउंड सुननी है, कहाँ पे सुनेंगे, तो आप बता सकते हैं उसे फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे हम सुन सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस है ना, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस, उस पर हम किसकी आवाज़ सुन सकते हैं, ट्राइकस्पिड की। किसकी, ट्राइकस्पिड की। ट्राइकस्पिड की कहाँ पे होगी, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे होगी, ठीक है। ये गाइस पता होनी चाहिए, मोस्टलियों को ये नहीं पता, आप किसी से क्वेश्चन करके देख लीजिएगा, ठीक है। फिफ्थ पे हमें मिट्रल वाल की सुनाई देगी और फोर्थ पे ट्राइकस्पिड वाल की सुनाई देगी। और अगर हम लेफ़्ट साइड की बात करें, मोस्टली 99% जो हमारे ह्यूमन बीइंग्स हैं उनमें हार्ट लेफ़्ट साइड पे ज़्यादा होता है। 2/3 पोर्शन ऑफ हार्ट लेफ़्ट साइड पे होता है। अब सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे हमें लेफ़्ट साइड पे जो कौन से वाल को हम सुन सकते हैं वो है पल्मोनरी वाल। कौन सा वाल है, पल्मोनरी वाल, ठीक है। पल्मोनरी वाल कहाँ पे आ गया, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे आ गया, इंटरकोस्टल स्पेस पे आ गया, ठीक है। आफ्टर दैट अगर हम बात करें कि सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ऑन राइट साइड, तो वहाँ पे एयोर्टिक वाल्व आएगा, ठीक है। तो ये हमारी बॉडी में 4 वाल्व होते हैं। इनकी आपने आगे पैथोलॉजी भी हम डिस्कस करेंगे सब्जेक्ट वाइज। अभी मैंने जस्ट आपको टच दिया और अनाटमिकल एस्पेक्ट्स के लिहाज से अस्कल्टेशन साइट्स बताई हैं। अस्कल्टेशन साइट्स में फिफ्थ पे हमारे पास मिट्रल वाल्व आता है और फोर्थ पे ट्राइकस्पिड, सेकंड पे लेफ़्ट साइड पे पल्मोनरी और राइट साइड पे एयोर्टिक वाल्व आता है, ठीक है। तो ये आपको अस्कल्टेशन साइट्स पता होनी चाहिए। गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय वीडियो। प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा ज़रूर, ये सबको पता होना चाहिए। और ये एमसीक्यूज़ ना मोस्टली जितने भी आप पेपर उठा के देख लें सब में आया हुआ है, इसलिए मैंने कहा यार चलें साथ ही करवा देते हैं, थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा आप लोगों को। थैंक यू सो मच गाइस।